हम सभी कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में कई सारी प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं, है ना। एंड पूरे दिन इतना काम करने के बाद, इतनी टेंशन्स लेने के बाद हमारा दिमाग ना कभी कभी ओवरवेल्म्ड हो जाता है। एंड लाइफ की इसी भाग दौड़ में हम ये भूल ही जाते हैं कि हमारे आसपास की जो दुनिया है वो कितनी खूबसूरत है। द वर्ल्ड अराउंड अस इज अ वेरी ब्यूटीफुल प्लेस। एंड अगर हम थोड़ा बहुत नेचर के साथ स्टिल होकर थोड़ा सा टाइम बिताएं ना, तो ये चीज़ हमारे माइंड को काफ़ी फ्रेश करती है। एंड जब भी मैं अपने गाँव आता हूँ ना, ये फीलिंग मेरे को हमेशा होती है। बाय स्पेंडिंग टाइम इन नेचर, वो एक फ्रेश एयर में रहने के बाद वो रिलैक्सेशन एक अलग ही फीलिंग देता है। एंड यही चीज़ हमें इस बात का एहसास दिलाती है दैट वी आर कनेक्टेड विद नेचर। एंड जो रिलैक्सेशन आपको नेचर के साथ टाइम बिताने से मिल सकता है, वो रिलैक्सेशन कभी भी नहीं। तो आप लोग दिन में कितना टाइम अकेले में नेचर के साथ बिताते हो, मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।